हेलो मिस रेशमी। रेशमी जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी स्टेटस बनाया हूँ। तो चलिए रेशमी जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ। कि रिश्ता ऐसा हो जिस पर नाज हो, कल जितना भरोसा था उतना ही आज हो। कि रिश्ता ऐसा हो जिस पर नाज हो, कल जितना भरोसा था उतना ही आज हो। रिश्ता सिर्फ वो नहीं जो गम या खुशी में साथ दे। कि रिश्ता सिर्फ वो नहीं जो गम या खुशी में साथ दे। रिश्ते तो वो हैं जो हर पल अपनेपन का एहसास दे।